हेलो दोस्तों, आज बनाने वाले हैं हम काढ़ा। ये सर्दी जुकाम में हमारे गला जो जकड़े हो जाती है वो कफ निकालने में बहुत फायदेमंद करता है। तो ये अगर आप लोग मेडिकल स्टोर नहीं जाना चाहते हो, ये घर में आसान तरीके से बन जाता है। माँ किचन। तो दोस्तों, आज बनाने वाली हूँ मैं काढ़ा। ये सर्दियों के लिए बहुत ज़रूरतमंद चीज़ है। इसको आप सर्दियों में पी सकते हो। मैंने 2 कप पानी ले रखा है। काढ़ा बनाने के लिए आपको बताती हूँ क्या क्या चीज़ चाहिए। ये है दालचीनी डाल दी मैंने, ये सर्दी जुकाम आपका दूर करेगा। ये लौंग ले रखी है, लौंग डाल दी मैंने साबुत। इधर ले रही हूँ काली मिर्च भी साथ डाल देंगे। तो दोस्तों, इधर मैंने इतना टुकड़ा अदरक का ले रखा है। 2 कप पानी में मैंने इतना अदरक मैं घिस के डाल दूंगी। चुटकी डालेंगे इसमें हल्दी। बिल्कुल गले के लिए बहुत ही अच्छा फायदा करता है। 1 टुकड़ा में डालूंगी गुड़। अगर आपके पास गुड़ नहीं है, आप शहद भी डाल सकते हो इसको, लेकिन सर्दियों में तो हर जगह गुड़ मिल जाता है। ये 2 टुकड़े करके मैं इसमें पका लूंगी। इसको हम एक उबाल आने के बाद हल्की आंच में 15 से 20 मिनट पकाएंगे। तो दोस्तों, हमारे काढ़े पे उबाल आ गया है। अब हम गैस देंगे, इस पर हम ढक कर रख देंगे। इसको 15 से 20 मिनट पकाएंगे अच्छी तरह से। 15 मिनट हो गए हैं। काढ़ा हमारा बड़ा पक के इतना कम हो गया, बहुत ही अच्छा काढ़ा बन गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे। तो दोस्तों, इसको अपने घर पे बनाइएगा। इसको अपने बच्चों को सर्दी जुकाम है तो उसको पिला के, एक जो गले का कफ है हमारा वो साफ करता है। ये बहुत ही फायदेमंद चीज़ है। दवा से बहुत ही अच्छा फायदा करती है। ये सुबह 1 कप सुबह पिया करो। ये फैट भी कम करता है। सिर्फ सर्दियों में, गर्मी के लिए बहुत गर्म हो जाता है, सर्दियों में बहुत ही फायदेमंद चीज़ है। ये अपने घर पे बनाना दोस्तों इसको।